हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फेस मास्क डीआईवाई और इसे बहुत ही आसान है घर पर तैयार करना। तो आइए देखते हैं।
फिर आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।